हेलो एवरीवन, वेलकम टू द सरकारी जॉब चैनल। सो रेलवे यानी आरआरबी ग्रुप डी की तरफ से आपका नोटिफिकेशन आउट कर दिया गया है। तो जिन्होंने भी 10th पास कर रखी है या जिन्होंने आईटीआई पास कर रखी है वो इस जॉब के लिए अप्लाई कर सकते हैं। तो टोटल वैकेंसी यहाँ पे आपकी 1.8 लाख वैकेंसी है, जो कि बहुत ज़्यादा वैकेंसी है, जिसमें आपकी ट्रैक मेंटेनर, ग्रेड 4 हेल्पर असिस्टेंट, असिस्टेंट पॉइंट्समैन की जो ये पोस्ट है उसका नोटिफिकेशन यहाँ पे आउट किया हुआ है। तो जिन्होंने भी 10th पास आउट कर रखी है और आईटीआई पास कर रखी है वो जाके अप्लाई कर सकते हैं। बाकी सारी डिटेल्स सीखने के लिए आप जाके मेरे चैनल पे पूरी डिटेल्स चेक कर सकते हैं। वीडियो अच्छी लगे तो लाइक एंड शेयर ज़रूर कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब करें।